जय हिंद साथियों। बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 के कैंडिडेट के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेके चला आया। ये खुशखबरी क्या है? जो बीएसएफ हेड कांस्टेबल का जो टाइपिंग टेस्ट होता है या स्किल टेस्ट होता है, उसके लिए बीएसएफ ने अपना ऑफिशियल वेबसाइट पे एक नोटिस दिया। उसमें इसने बताया कि क्या क्या उधर होने वाला है और क्या क्या न्यू अपडेट आया, वो सब इस नोटिस में बताया। क्या बोला? पहले बोला कि जो इंग्लिश हिंदी का जो फॉर्मेट होगा, फॉन्ट होगा, वो कीर्ति देव या मंगल फॉन्ट में होगा हिंदी का फॉर्मेट। और जो इंग्लिश का तो कोई फॉन्ट नहीं होगा, इंग्लिश का जो टाइपिंग होगा। इस बार एक अच्छी खुशखबरी ये है कि जो इस बार आप लोगों का जो टाइपिंग होगा वो एमएस वर्ड में होगा और पैसेज स्क्रीन में रहेगा। पैसेज अगर आप लोग हम टाइप करें तो पैसेज में मेरा स्क्रीन में शो होगा, क्योंकि इस बार सॉफ्टवेयर की तरह पहले जो टाइपिंग टेस्ट होता है उधर उस साइड सॉफ्टवेयर से टाइपिंग टेस्ट होता है, लेकिन इस बार जो टाइपिंग होगा एमएस वर्ड पे होगा और पैसेज विल बी प्रोवाइडेड द कैंडिडेट। पैसेज सभी को स्क्रीन पे शो करेगा। जो पैसेज आएगा वो सभी जो हम लोग जो टाइपिंग करेंगे वो टाइपिंग का जो पैसेज वो स्क्रीन में सभी के स्क्रीन में शो होगा। जिस तरह से सीजीएल टायर 2 का जो सीजीएल टायर 2 का टाइपिंग टेस्ट जिस तरह से होता है वही सेम प्रोसेस में यहाँ पे भी बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल भी यहाँ पे भी सेम प्रोसेस का टाइपिंग टेस्ट होगा। अगर किसी को इस नोटिस को चाहिए तो मैं इसे कमेंट सेक्शन के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ इस नोटिस को, ठीक है ना। और आप वीडियो को तो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करो। और जिस आप लोग का कोई दोस्त वगैरह जो मिनिस्ट्रियल बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का तैयारी कर रहे हैं और ऑनलाइन से तैयारी करना चाहते हैं तो हम मेरा चैनल के साथ वो लोगों को ऐड कर देना, वो लोगों को, ठीक है ना। ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा ना बोलते हुए वीडियो को यहाँ पे इन करते हैं। ओके दोस्तों, जय हिंद।